तो इस टुलू पंप में जो प्रॉब्लम है बिल्कुल सुन के जान सकते हैं प्रॉब्लम क्या है और सलूशन भी जानेंगे क्या हो रहा है और केवल साउंड आ रहा है। तो ये था इसका प्रॉब्लम, यानी इसमें साउंड का प्रॉब्लम है और ज़्यादा मोटर रनिंग कर रहा है। चलने के लिए तो चल रहा है लेकिन बहुत कम टाइम में ओवर हीट होने की वजह से मोटर फिर ऑफ हो जा रहा है, यानी मोटर बंद हो जा रहा है। तो ऐसे अगर हो रहा है तो इसमें दो ही चीज़ का प्रॉब्लम है, जैसे कि इसमें डबल बैरिंग लगते हैं, एक तो आगे बैरिंग होता है और एक पीछे बैरिंग होता है। बैरिंग नंबर की बात करें तो 6202 का दोनों साइड बैरिंग लगता है। इसको इजीली 40 से 50 रुपये का एक बैरिंग आएगा, चेंज कर लें, आपका मोटर फूंकने से बच जाएगा। तो ऐसे अगर अच्छी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को फॉलो करें। जय हिंद साथियों।